स्टूडियो मंडावरी सिंगर दिनेश सोनंदा से गायक पिंटू सनी लाल सो। क्या बात है छोरे। म्यूजिक बाय अंकुश रिकॉर्डिंग स्टूडियो मंडावरी। तो भाई पिंटू, हाँ अब की बार देवटनी सावा पे हाँ भाई। दिल घना टूट रहा है मारा बीरा। हाँ भाई घना टूट रहा छे। अब आशिक रो रिया छे, जानू ने काई खेरिया छे मारा काई बीरा। कह रहा था सुना भाई। अरे कच देवटनी पे दिल मारो तू तोड़ रही क्यों छे। हरी लाडली तोड़री क्यों चे। मोहब्बत पे लाड़ा की तोड़ बेराया सु छोड़ रही क्यों छे रे। मोहब्बत पे लाड़ा सु तोड़ बेराया सु छोड़ रही क्यों छे रे। मोहब्बत पे लाड़ा सु तोड़ बेराया सु छोड़ रही क्यों छे। क्या बात है सिंगर दिनेश सोनंदा। तो यार भाई एडिटर शौकीन से नहीं सोनंदा। हाँ भाई सुना। एक दिन की बात चर मारा बीरा। हाँ भाई खे मारा दोस्त ने मोसू ओल्ड पे मारी से बात कराई। काई बात कराई। तो मारी बावड़ी मोस खेरी चर रोरी चर काई खेरी जी। काई खेरी सुना। के बावड़ा मारो देवठनी पे ब्याह छे। अच्छे अरे तो को आनो छे। हाँ तो मारा दिल में ब्याह की बात सुनता है काई फीलिंग आ रही चरे बावड़े। काई आ रही सुना। अरे कच पहला तो न्यू केच यार अब पड़वा दे मोकू। अंबल यार ले पड़वा दे मोकू। शादी देवटड़ी पे कर री शर्म को आई के तो पूरे शादी देवटड़ी पे कर री शर्म को आई के तो शादी देवटड़ी पे कर री शर्म को आई के तो तो यार पिंटू, हाँ शादी की बात सुनर दिल बेजार हो रहे सर हमारा बीरा। कया रो सुना। अरे सुन शादी की बात दीवाना तारो दर्द गणो पायो। हरी लाडली ले दर्द गणो पायो। जानू मारी तो तोरी है कि साल कंदाड़ तारो फोन को आयो रे। जानू मारी दो ये कि साल कंदाड़ तारो फोन को आयो रे। जानू मारी दो ये कि साल कंदाड़ तारो फोन को आयो। तो भाई साहब आज से कालर बेहाल एरिया से हमारा बीरा कहीं एरिया से कया एरिया छे। एरी के छोड़ चली अब जान जख्म भरा दिल तो मारा में। अंबल लाडली जख्म भरा दिले मारा में। तो उन मुझसे फोन पे बात करी तो मुझसे ब्याह में भाग लिया बार बार खेरी से। तो चल जा तो। अरे क्या जाऊं मारा दिल में तो काय गुजर रही सर हमारा बीरा। कार्ड कौन दियो कहीं। अरे कार्ड तो आगो पण सुन रे मारा बीरा। सुना लो सुना।
आंसू आकर माया ले रे के यार आऊं ब्याव तारा मेरे रे आंसू आकर माया ले रे के आऊं ब्याव तारा मैं आंसू आकर माया ले रे के आऊं ब्याव तारा मैं सुपरस्टार सिंगर वही आपका जाना पहचाना सिंगर दिनेश सोनंदा मोबाइल नंबर 6376641949 सुपरस्टार सिंगर पिंटू सैनी लालसो विशेष सहयोग एडिटर शॉपिंग सैनी सोनंदा 6377331827 नितेश सैनी मनीष सैनी गोलू सैनी खटवा 8890 तो यार मारवा स्कूल को दोस्त जन मनीष हुआ छोटो सो के जे मुस्काई खेरियो चरे काई खेरे अरे के चल जागी ने जान सास रे देखे गो खासू हरे लाड लाल देख गो कासू फिर मारी जानू को लायर बात करी जब मैंने बताऊं उसका काई कियो तूने की शादी में यानो चरु क्या बोने आँख में या सुर रे तूने की शादी में यानो चरु क्या बोने आँख में आंसू तूने की शादी में यानो चरु क्या बोने आँख में आंसू आजा भिड़ले अरे रे चल अपना भेजा ये क्या बात है सिंगर दिनेश सोनंदा आज तो जख्मी बन गया रे छोरे तो आशिक का आलर बेहाल है रिया जर मारा बीरा अरे सुना दर भाई अरे कच देवटनी पे ब्याह करियो दिल के लाग गयो ताड़ो अरे ले दिल के लाग गियो चाड़ो छोरी तो को केरे केरे रोवे याद रे यार दिनेश बेलाड़ो रे छोरी तो को केरे केरे रोवे याद रे यार दिनेश बेलाड़ो छोरी तो को केरे केरे रोवे याद रे यार दिनेश बेलाड़ो मत रो हमारा मीरा गई बात जाओगी अब और कर हमारा मीरा तो यार भाई शौकीन स्कूल में प्यार ही हो चोर हमारा बेरा जी की मुझको भी याद आ रही है बताओ स्कूल में हम काहे करे जा हाँ बता काई कर अरे कौन करे चन काम गुरु जी सु झूठ बोले चा अरे लाडली ले झूठ बोले चा अरे वो मारो बायला चा न मनीष सर नितेश सर गोलू जो तीनों यार काहे के हो चा हंसी मजाक में दो तीन भाई लाजगिरी तो भाभी भाभी खेर बोले चार रे दो तीन भाई लाजगिरी तो भाभी भाभी खेर बोले चार दो तीन भाई लाजगिरी तो भाभी भाभी खेर बोले चार तो फिर मारा बायला चा न मनीष सर नितेश सर गोलू जे ले रही पड़े तो उनको भी यार भाई उनका दोस्त को दिल टूट रहे थे तो उनके भी उदासी सारी है अच्छा तो वह उदासी एड़ो भाई लोग काहे घेरे जर मारा काई करे सुना अरे कच मैं निस नीतेश गोलू जिगरी यार चे मारा
हर जिगरी यार च थारा। अब जब तुमने फोन कर मुझसे ब्याह की खींची तो जब तुम पकाए गुजरी से काय गुजरी से दिल में यल चल पैदा ये सुना संदेश जब तारा रे दिल में यल चल पैदा ये सुना संदेश शादी का दिल में यल चल पैदा ये सुना संदेश शादी का। जय हो ओए ओए मजा आयो। I love you. I love you. बोलते उठने पे दिल टूटने वाले आशिकों की